हेलो गाइस, ये है हमारा सेकेंड वीडियो। एक वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पे डाल रखा है। और ये हमारा बॉक्स, कुछ ये बॉक्स आया था और ये कुछ ऐसा सा बॉक्स है। तो इसका हम मीवी फोर्ट H30 का आज करने जा रहे हैं हम साउंड टेस्टिंग। तो इसको हम ऑन कर चुके हैं यहाँ से और ब्लूटूथ कनेक्ट कर चुके हैं। आगे से कुछ ऐसा है। तो चलिए साउंड टेस्ट स्टार्ट करते हैं। मैं एक सॉन्ग बजाता हूँ, नॉन कॉपीराइटेड है। अभी ये 70 to 80% वॉल्यूम पे है। 70 to 80% वॉल्यूम पे है। 70 to 80% वॉल्यूम पे है। तो आपको कुछ अंदाज़ा लग जाएगा साउंड टेस्ट का। बेस कैसा, बेस तो नॉर्मल एकदम, कुछ है कुछ खास नहीं है, नॉर्मल। दूसरा सॉन्ग प्ले करते हैं। एक सेकेंड।